नमस्कार, मैं संकेत प्रसाद है आप सभी का हमारे इस नए हेल्प वीडियो में दोबारा स्वागत करता हूँ। और आज के हेल्प वीडियो का विषय है हिचकी कम करने के। अगर आपको बार बार हिचकी आती है तो इसको बंद करने के आसान घरेलू नुस्खे, आसान उपाय क्या है, उस उपायों के बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसा कि हम सभी जानते हैं, हम में से हर किसी को हिचकी आती है, खाना खाने के बाद आती है या कभी कभार बीच में भी कभी हिचकी आती है। तो कभी कभी वो अपने आप बंद भी हो जाती है, लेकिन कभी कभी वो बंद नहीं होती और काफी परेशानी होती है। तो अगर ऐसा आपको हो रहा है तो आप कुछ ऐसे उपाय कर सकते हो, घरेलू उपाय कर सकते हो, जिसके जरिए आप अपना जो हिचकी का जो कारण है उसको दबा सकते हो, उसको बंद कर सकते हो। तो वो कौन से उपाय है, उस उपाय के बारे में हम लोग जानेंगे। धीरे धीरे एक एक करके मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह से इतने आसान तरीकों से आप अपनी हिचकी बंद कर सकते हो। और बहुत से लोग कई बार हिचकी रोकने के लिए पानी पीते हैं। ये एक सरल तरीका है कि पानी पियो, पानी पीते ही हिचकी बंद हो जाती है। जनरली ऐसा हो जाता है, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो आप इसके अलावा कुछ और भी कर सकते हो। तो सबसे पहला आप ये कर सकते हो कि आप चीनी का सेवन कर सकते हो। अगर आप एक चम्मच चीनी खाते हो तो उस चीनी की वजह से भी आपकी हिचकी बंद हो सकती है। बाद में दूसरा उपाय ये है कि अगर आपकी हिचकी बंद नहीं होती तो इसमें आप एक चम्मच एक नींबू लेके उसमें एक चम्मच शहद डालिए और शहद मिला के पीजिए। एक नींबू निचोड़ के लीजिए, निचोड़ के उसमें एक चम्मच शहद डालिए और उसको आप पी जाइए। तो इसकी वजह से भी आपकी हिचकी बंद हो सकती है। ये भी एक दूसरा उपाय है। तीसरा उपाय ये है, थोड़ा सा बोलने में आसान लगता है, लेकिन अगर करने जाएंगे तो काफी डिफिकल्ट है। मान लो कि आप ऐसी जगह हो जहाँ पे आपको नींबू भी नहीं मिला है, नींबू नहीं है, बाद में वहाँ पे शहद भी नहीं है, पानी भी नहीं है। तो ऐसे वक्त पे आप अपना ध्यान कहीं और लगा सकते हो। आप मन ही मन में कुछ नंबर्स काउंट कर सकते हो, 1 2 3 4, इस तरह से नंबर्स भी काउंट कर सकते हो। अपना ध्यान वहां से कहीं और लगा सकते हो ताकि आपको उसके उसके वहां से आपका ध्यान हटने से वो जो परेशानी हो रही है वो परेशानी नहीं होगी। हालांकि हिचकी ऐसे टाइम पे बंद नहीं हो सकती, क्योंकि हम लोग पानी पीते हैं तो पानी से बंद हो जाती है। मैंने चीनी कहा, चीनी से भी बंद हो जाती है, नींबू और शहद से भी बंद हो जाती है। लेकिन ऐसी जगह पे वहां पे कुछ भी नहीं है, तो ऐसे वक्त पे आप अपना ध्यान कहीं और लगाइए, जिसकी वजह से आपको उससे जो परेशानी होती है उससे आपका ध्यान थोड़ा हट जाएगा। और थोड़ी देर बाद जब भी आपको ये चीज अवेलेबल होगी, जो मैंने अभी 2 मिनट पहले बताई, वो चीजें अवेलेबल होगी जिसका आप इस्तेमाल करके हिचकी रोक सकते हो। चौथा मुद्दा मुझे इसके बाद कहना है वो है कि हमेशा खाना चबा चबा के खाइए। हमेशा कहा जाता है कि 32 बार खाना चबा के खाना चाहिए। तो बहुत टाइम ऐसा होता है कि टीवी देखते देखते खाना खाते हैं लोग, मोबाइल पे कुछ चैटिंग करते वक्त या कुछ सोशल मीडिया का कुछ उपयोग करते करते लोग खाना खाते हैं। तो ऐसी चीजों से आप हमेशा दूर रहिए। जब भी आप खाना खा रहे हो तो आपका पूरा ध्यान खाने पे होना चाहिए। जितना आप उसको चबा के खाएंगे उतना आपके लिए अच्छा है। अगर खाना चबा के नहीं खाएंगे तो इससे आपकी हिचकी जो है वो बंद नहीं होगी। तो हमेशा आप खाना चबा के खाइए, क्योंकि खाना खाते टाइम भी हिचकी तुरंत आती है। तो अगर आप टीवी देखते देखते खाना खाते हैं या मोबाइल को देखते देखते अगर आप खाना खा रहे हो तो ये आप कृपा करके उसको बंद कीजिए। 15-20 मिनट, आधा घंटा खाना खा के फिर आप अपना जो मोबाइल है या टीवी है उसको ऑन कीजिए। ऑफिस में जाने वाले जो लोग हैं वो भी इसका
खास करके ध्यान रखिए, क्योंकि ऑफिस में बहुत से लोग काम करते वक्त खाते हैं या फिर वो भी कभी कभी मोबाइल में देख के खाना खाते हैं। तो ये 4 चीजों को आपको ध्यान में रखना है। जितना आप ये सिंपल तरीके से अगर इसको करोगे तो आपकी हिचकी बंद हो सकती है। लेकिन यहाँ पे मैं और एक चीज बताने वाला हूँ, 5वीं चीज ये बताने वाला हूँ कि अगर आपको बार बार हिचकी आती है तो आप एक्सपर्ट की सलाह लें, डॉक्टर की सलाह लें और उनके मुताबिक आपका इलाज कीजिए। तो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए मैं आप सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर कीजिए, ताकि ये इंफॉर्मेशन ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। तो मैं जाते जाते आपसे यही कहूंगा कि हमेशा फिट रहिए, हेल्दी रहिए और खुश रहिए। थैंक यू सो मच।